सचिन आपके अपने YouTube चैनल हेल्दी किचन में और आपका स्वागत करता हूं। आपके लिए आज बनाने वाला हूं अमरूद के पत्ते की चाय, क्योंकि अमरूद के पत्ते की चाय इस समय बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होती है। ये सर्दियों का मौसम चल रहा है, सभी बहनें जानती हैं कि घर में छोटे छोटे बच्चे हैं और बड़ों को भी खांसी जुकाम समय लगा रहता है, तो अमरूद के पत्ते की चाय अगर पिलाएंगी तो बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होगी। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे बनाते हैं अमरूद के पत्ते की चाय। देखिए, हमें 5 से 6 कप चाय बनाने के लिए 4 कप पानी लेना होगा। चार कप हमने पानी ले लिया है। उसके बाद इसको रखेंगे हम गैस पर। इसको गर्म होने के लिए रख देते हैं। अमरूद के पत्तों की आपको दिखा देता हूँ कि अमरूद के पत्ते हमें किस तरीके के पत्ते लेने हैं। देखिए, ये हमारे यहाँ अमरूद का पेड़ है, इसके हम ये पत्ते ले रहे हैं। ये कली का जो पत्ता होता है, जो बिल्कुल नए पत्ते आए हुए होते हैं, ये पत्ते हमको लेने हैं। ये हम लगभग 4 पत्ते, ये 6 पत्ते ले सकते हैं। ये हमने 6 पत्ते ले लिए हैं और हम वापस चलते हैं किचन में। देखिए, हमने अमरूद के पत्तों को अच्छे से धुल लिया है और धुल के हम इसको इस तरीके से तोड़ के इसमें डाल देंगे और इसको खूब अच्छे से उबलने देंगे। मित्रों, अब हम लेते हैं एक अदरक का छोटा टुकड़ा। मित्रों, ये हम लेते हैं कुछ 4 से 6 काली मिर्च और लगभग 4 से 6 लौंग, एक इलायची, और इसको हम अच्छे से कूट लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से कूट गया है और हमारी जो हमने चाय का पानी रखा था उसको लगभग अमरूद के पत्ते डालने के बाद 5 मिनट हो गए हैं खौलते हुए। अब हम इसमें ये डाल देते हैं अदरक, काली मिर्च और लौंग। अब इसमें मित्रों हम डालेंगे चीनी, चार चम्मच। ये देखिए, अब इसको अच्छे से खौलने देंगे। खौलने के बाद हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच चाय की पत्ती। ये देखिए मित्रों, हमारी चाय अच्छे से खौलने लगी है। अब इसमें बस दूध मिलाना रह गया है, बाकी ये तैयार है। अब हम इसमें मिलाते हैं दूध। दो कप दूध इसमें हमने मिला दिया। देखिए मित्रों, हमारी चाय अच्छे से खौलने लगी है और हम इसी तरीके से इसको 3 से 4 मिनट तक खौलाते रहेंगे। देखिए फ्रेंड्स, 4 से 5 मिनट हो गए हैं और हमारी चाय अब तैयार है। हम इसको किसी पात्र में छान लेंगे। ये देखिए, गर्मा गर्म चाय तैयार है। अब
अब इस चाय को आप घर में किसी को भी अगर खांसी है, जुकाम है, तो उसको पिलाइए और बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। खांसी में तुरंत आराम होता है अमरूद की चाय पीने से। तो दोस्तों, मैं आपसे बार बार प्रार्थना करूंगा कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और खुश रहें। धन्यवाद।